स्वागत है आप सभी का हमारे 9 डेज ऑफ नवरात्रि विद 9 हेल्थ टिप्स में। आज का घरेलू नुस्खा उन सभी के लिए बेस्ट है जिन्हें सर्दियां शुरू होते ही जुकाम और कफ की शिकायत रहती है। आपको बस एक चम्मच घी थोड़ा गर्म करके एक पिंच काली मिर्च ऐड करनी है। इसे दिन में 2 या 3 बार कंज्यूम करने से आपको तुरंत और लंबा रिलीफ मिलेगा।